दोस्तों क्या होगा अगर हम एक गाड़ी के ऊपर से रोड रोलर को निकाल दें। दोस्तों वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट किया है क्रेजी एक्सरसाइज ने, तो इस वीडियो का सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। कार के ऊपर रोड रोलर निकलने के बाद कार का बहुत गंदा हाल होने वाला है, लेकिन वो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटे में दबा देना। और जब रोड रोलर कार के ऊपर चढ़ता है तो आप देख सकते हो कार का बहुत गंदा हाल हो जाता है। कार का तो कुचुम्बर ही बन जाता है।